अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब दोस्त कैसे हैं? ये हमारे पास फ़ॉर्च्यूनर आई है, 2016 मॉडल है। इसका मसला ये है कि कस्टमर कह रहा था कि चलते-चलते गाड़ी बंद हुई है, दोबारा गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। सेल्फ ले रही है, लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। मीटर के अंदर कॉम्बिनेशन मीटर के अंदर जो है इंजन चेक लाइट आ रही है, पार्किंग लाइट आ रही है, सीट बेल्ट लाइट आ रही है और पार्किंग जो लैंप की वो लाइट आ रही है और पी की लाइट आ रही है। फ्यूल भी इसका बिल्कुल ओके है और हीट अप भी नहीं है गाड़ी। तो सबसे पहले हम स्कैनर लगाएंगे। स्कैनर के अंदर चेक करेंगे कि आया कि कोई कोड है या नहीं है। स्कैनर के अंदर हमने स्कैनर लगाया। स्कैनर के अंदर P1603 और P1604 इंजन स्टिल हिस्ट्री और स्टेबिलिटी माल फंक्शन, ये कोड आ रहे हैं। मतलब ये स्टार्ट नहीं हो रही तो ये कोड आएंगे। तो ये अब चेक करते हैं, एक एनालाइजर के अंदर कोड चेक कर लेते हैं कि आया कि एनालाइजर के अंदर भी कोई कोड है या नहीं है। अगर एनालाइजर के अंदर होगा तो फिर भी गाड़ी नहीं स्टार्ट होगी। और उसके बाद क्योंकि इंजन चेक ऑन है, इंजन के अंदर तो कोड नहीं आ रहा, मतलब कि इंजन कंट्रोल भी उठा रहा है कंप्यूटर और जो है चेक लाइट भी आ रही है। अगर इसके सप्लाई के अंदर, इंजन कंट्रोल की सप्लाई के अंदर मसला होता तो फिर भी ये जो है चेक लाइट नहीं आती। तो ये स्मार्ट ECU के अंदर हमने चेक किया, उसके अंदर भी कोड नहीं आ रहा। ठीक है, मतलब स्कैनर से हमें कोई डायग्नोस नहीं हुआ कि गाड़ी के अंदर क्या मसला है। उसके बाद सारी चीज़ें ऑन हो रही हैं। तो अभी हम चेक करते हैं सेल्फ लगा के आया कि गाड़ी क्रैंक कर रही है या नहीं कर रही। ये क्रैंक कर रही है, आप चेक कर सकते हैं, क्रैंक कर रही है लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। गाड़ी सेल्फ ले रही है लेकिन गाड़ी क्रैंक कर रही है, लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। स्टार्टिंग के अंदर हम सबसे पहले चेक करेंगे फ्यूल पंप, फ्यूल प्रेशर, आया कि इसका फ्यूल प्रेशर आ रहा है या नहीं आ रहा है, फ्यूल प्रेशर कितना है, कम तो नहीं है। उसके बाद हम जो है करंट भी चेक कर लेंगे, क्योंकि करंट कॉइलों के अंदर और इंजेक्टर के अंदर पल्स चेक कर लेंगे कि उसके अंदर आ रहे हैं या नहीं आ रहे। अगर फ्यूज़ का मसला होता तो आपके इंजन की चेक लाइट नहीं आती। तो सबसे पहले हम फ्यूल चेक करेंगे, आया कि इस गाड़ी के अंदर फ्यूल आ रहा है या नहीं आ रहा। आया कि फ्यूल अगर आ रहा है तो कितना प्रेशर से आ रहा है, प्रेशर उसका ओके है या नहीं है। तो ये चीज़ें सबसे पहले हम नोट करेंगे। ये फ्यूल फिल्टर लगा हुआ है इस फ्यूज बॉक्स के साथ, चारकोल कनेक्टर के साथ ये फ्यूल फिल्टर लगा हुआ है। इसका पाइप हम उतारेंगे। ये सामने हमने पाइप उतार दिया। उतार के अब चेक करते हैं, सेल्फ लगाते हैं कि आया कि इसके अंदर से फ्यूल आ रहा है या नहीं आ रहा। सेल्फ लगाएं, ये फ्यूल नहीं आ रहा, ये फ्यूल आना चाहिए लेकिन फ्यूल नहीं आ रहा। अब ये चेक करते हैं कि आया कि फ्यूल पंप की वायरिंग के अंदर मसला है या फ्यूल के अंदर मसला है। सबसे पहले हम EWD के अंदर चेक करेंगे कि फ्यूल पंप की वायरिंग कहाँ से है, क्योंकि हमारी गाड़ी का फ्यूल ही नहीं आ रहा। तो सबसे पहले वायरिंग फ्यूल पंप की चेक करेंगे। अगर वायरिंग ओके हुई तो फिर हम फ्यूल पंप की इंस्पेक्शन करेंगे। सबसे पहले हम वायरिंग के अंदर चलते हैं। वायरिंग के अंदर 25 एम्पेयर का EFI मैन का फ्यूज़ नंबर 1 है, ये अंदर वाले फ्यूज़ बॉक्स के अंदर है। और 5 एम्पेयर का IG2 नंबर 1 फ्यूज़ है, ये भी अंदर वाले फ्यूज़ बॉक्स के अंदर है। और एक ये EFI नंबर 1 10 एम्पेयर का फ्यूज़ है, ये भी अंदर वाले फ्यूज़ बॉक्स के अंदर है। ये 3 फ्यूज़ चेक करने। उसके बाद ये EFI मेन रिले जो है, इससे करंट होके जब ये करंट आउट करेगी तो उसके बाद इससे होके इसके अंदर आएगा। ठीक है, इसके अंदर करंट आएगा। तो ये C-अपन रिले जो है ये इसकी है फ्यूल पंप की रिले है। ये अंदर वाले फ्यूज बॉक्स के अंदर ही है, अंदर फिट है। तो इसका ये है कि इसका सबसे पहले 2G जो ग्रिप है उसके अंदर
कंप्यूटर का जो है IG स्विच का करंट आ रहा है। कंप्यूटर की E8 ग्रिप है, उसकी जो 8 नंबर पिन है वो आपकी 2G है, उसकी 2 नंबर पिन के ऊपर आ रही है। इसके अंदर चेक करना है कि करंट इग्निशन का आ रहा है या नहीं आ रहा। एक करंट हो गया, तो एक EFI रिले से करंट आ रहा है, 2 हो गए। तीसरा जो अर्थ है वो 2P कनेक्टर है, उसकी 8 नंबर पिन के ऊपर चेक करना है कि बॉडी ग्राउंड आ रहा है या नहीं आ रहा। ब्लैक कलर की वायर है और ये इंजन कंट्रोल मॉड्यूल का जो D ग्रिप है उसकी 5 नंबर पिन के ऊपर जो है ना ये बॉडी ग्राउंड रिले को मिलेगा, ये रिले को मिलेगा। ठीक है, ये 3 जो है ये ओके हो गए हैं पॉइंट। और चौथा जो पॉइंट है 2K की 5 नंबर पिन जो है 2K ग्रिप है, उसकी जो 5 नंबर पिन है उस रेड कलर की है, उसके ऊपर चेक करना है कि उसके अंदर करंट आउट हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर करंट आउट हो रहा है तो ये हमारा सर्किट सारा ओके है। उसके बाद हमने चेक करना है, ये सबसे पहले कनेक्टर लगा हुआ है, ये भी अंदर ही कनेक्टर लगा हुआ है, ये भी आपको चेक करवाएंगे। ठीक है, उसके बाद दूसरा कनेक्टर लगा हुआ है, 2 कनेक्टर लगी हुई हैं और 2 कनेक्टर के बाद सीधा फ्यूल पंप की 4 नंबर जो कनेक्टर है, फ्यूल पंप का 4 कनेक्टर, उसकी 4 नंबर पिन के ऊपर चेक करना है कि करंट जा रहा है या नहीं जा रहा। अगर इधर करंट आउट हो रहा है तो फिर इसके अंदर चेक करना है, इसके अंदर अगर करंट जा रहा है तो फिर इसके अंदर चेक करना है, अगर इसके अंदर भी जा रहा है तो फिर आपने इधर चेक करना है। अगर ये पूरा प्रोसीजर, ये करंट इधर इधर तक 4 नंबर पिन तक पहुंच रहा है तो हमने आगे फ्यूल पंप को रिमूव कर लेना है, इसका बॉडी ग्राउंड भी चेक कर लेना है, क्या है कि बॉडी ग्राउंड इसका कहीं टूटा हुआ तो नहीं है जिसकी वजह से फ्यूल पंप नहीं चल रहा हो। अगर इधर आउट हो रहा है और इसके दरमियान नहीं है तो हम जंक्शन कनेक्टर चेक करेंगे। अगर इधर से इधर तक करंट आ रहा है, इधर से आगे नहीं जा रहा तो फिर हम इधर से इधर तक कनेक्टर को चेक करेंगे। अगर इधर तक आ रहा है, इससे आगे नहीं जा रहा तो फिर इस कनेक्टर को चेक करके सीधा इसको चेक करेंगे। इधर फिर करंट चेक करेंगे 4 नंबर के ऊपर आ रहा है या नहीं आ रहा। इधर अगर आ रहा है तो फिर हम जो है फ्यूल पंप टैंक को रिमूव करेंगे और उसके बाद उसके इंस्पेक्शन फ्यूल पंप की चेकिंग करेंगे। तो ये वायरिंग है, ये वायरिंग चेक करके उसके बाद आगे हम चेक करते हैं कि किस चीज़ का मसला है। ऊपर वाला ग्रिप के अंदर एक नाप लगी है और एक नीचे वाला ग्रिप के अंदर 2 नंबर ग्रिप के अंदर भी नाप लगी हुई है मल्टीमीटर की। इन दोनों के अंदर नाप लगा के मल्टीमीटर के अंदर मल्टीमीटर की नाप और हम स्लप लगाएंगे। स्लप लगाएं, ये आप चेक कर सकते हैं वोल्ट आगे हो रहे हैं। दोबारा लगाओ, ये वोल्ट आ रहे हैं, मतलब कंप्यूटर ओके कर रहा है, वोल्ट निकाल रहा है। ये फ्यूज बॉक्स है, ये अंदर वाला फ्यूज बॉक्स है और इसका ये नीचे से 1 2 3 नंबर ये जो ग्रिप है, ये वाला ग्रिप है 5 तार वाला और 6 तार वाला, सॉरी ये 6 तार वाला ग्रिप ये सामने लगा हुआ है, इस जगह पे लगता है। इसकी जो है 5 नंबर तार के अंदर आपने फ्यूल पंप का करंट चेक करना है। 1 2 3 4 5 नंबर ये बन रही है छोटी रेड कलर की, एक मोटी रेड कलर की है पहले नंबर पे और दूसरे नंबर पे जो है ना वो छोटी रेड कलर की है। ये इसको हम इधर लगाएंगे, ठीक है, लगा के इसके अंदर हम करंट चेक करेंगे क्या है, करंट आ रहा है ये नहीं आ रहा। आओ सलब लग रहा है, ये सामने आप चेक कर सकते हैं टच लाइट ऑन हो रही है, मतलब इस 5 नंबर तार के ऊपर जो है वो करंट आउट हो रहा है। इधर से करंट फ्यूज बॉक्स से जो है सी ओपन रिले फ्यूज बॉक्स के अंदर ही लगी होती है और इसी के अंदर फ्यूज भी लगे होते हैं, तो इसके अंदर से करंट जो है आउट हो रहा है। तो अगर इधर आउट ना होता तो फिर हम पीछे कंप्यूटर की इस कनेक्टर की ये वाली वायर जो है इसको हम चेक करते, ये ऊपर 2 नंबर वायर जो है इसको चेक करते और ऊपर वाला जो कनेक्टर है इसकी जो ये पिन है उसके ऊपर चेक करेंगे, ये वाली जो पिन है
ये ब्लैक कलर की वायर है, दूसरी नाब के ऊपर ये ब्लैक कलर की वायर है, ये सामने जिसके अंदर मैं ये पिन लगा रहा हूँ। ये एक पहली नीली है और दूसरी ब्लैक कलर की है, ये सामने। इसके अंदर करंट निकलेगा कंप्यूटर से, और इसके अंदर जो है ब्लैक के अंदर जो है बॉडी ग्राउंड निकलेगा, ग्राउंड, ठीक है। ये वाली वायर इसके अंदर से ग्राउंड निकलेगा, ये ग्राउंड सीधा इस फ्यूज बॉक्स को जाएगा। फ्यूज बॉक्स फिर जो है करंट आउट करेगा इस 5 नंबर पिन के ऊपर। ये जिस तरह के मैंने आपको बताया कि ये टेस्ट लाइट के अंदर करंट शो हो रहा है, इस फ्यूज बॉक्स के ये 5 नंबर पिन से अगर करंट निकलता है, और ये सामने इसी फ्यूज बॉक्स के नीचे एक कनेक्टर लगा हुआ है, ये 20 पिन कनेक्टर लगा हुआ है। इसकी ये जो 1 नंबर तार है ये बन रही है रेड कलर की, ये 1 नंबर तार के ऊपर हम चेक करेंगे क्या है कि इसके अंदर भी करंट जा रहा है या नहीं जा रहा। ये फिर इधर से होके सीधी सीट के ये लेफ्ट साइड के जो सीट है ड्राइवर की लेफ्ट साइड पे, उस सीट के नीचे से कनेक्टर होके सीधा फ्यूल पंप के अंदर जा रहा है। अब इसके अंदर चेक करते हैं क्या है कि इसके अंदर भी करंट आ रहा है या नहीं आ रहा। फ्यूज बॉक्स से तो आउट हो रहा है, लेकिन इसके अंदर आ रहा है या नहीं आ रहा। स्लप लगाएं, ये भी करंट आ रहा है, मतलब इधर तक भी ओके है। उसके बाद जो है उस कनेक्टर से होके ये लेफ्ट साइड वाली सीट है ड्राइवर की लेफ्ट साइड वाली, और इसके नीचे कनेक्टर लगा होता है, ये सामने इधर नीचे कनेक्टर लगे होते हैं साइड पे, ये सामने आप वीडियो में चेक कर सकते हो, कोने में लगेंगे। इस कनेक्टर से होके फिर इधर से ये वायरिंग बाहर जाती है फ्यूल पंप को, तो इधर तक हमारा करंट ओके है। हमने खोला है, उसकी इंस्पेक्शन करेंगे। इंस्पेक्शन फ्यूल पंप वो टेस्ट कंडीशन 1 और 2 नंबर वायर है फ्यूल पंप की। उस फ्यूल पंप बिल्कुल ठंडी गड्डी होनी चाहिए 20 सेंटीग्रेड तक, और उसकी कंडीशन जो है 0.2 से लेकर 3.01 ओम होनी चाहिए, ना 3.0 से ऊपर होनी चाहिए, ना 0.2 से नीचे होनी चाहिए। इनके दरमियान जो है ना इसकी ओम रेजिस्टेंस होनी चाहिए। तो उसके बाद अगर इनसे ज़्यादा आए या इससे कम आए तो फिर आपको फ्यूल पंप रिप्लेस करना पड़ेगा। अगर आप ये भी चेक कर लेते हैं ये इसकी रेजिस्टेंस बराबर है, तो फिर आप जो है इसका एक माइनस और एक प्लस टर्मिनल के साथ आप इसको टेस्ट कर सकते हैं बैटरी के साथ डायरेक्ट, जिस तरह ये वायर के इसके मोनोग्राम के अंदर बता रहा है। इसको प्लस और माइनस दे के आप इसको एक्टिव करें, आया कि फ्यूल पंप चल रहा है या नहीं हो रहा, ऑपरेट हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर नहीं हो रहा तो फिर जो है या तो कंटिन्यूटी के अंदर ओम के अंदर पता चल जाएगा। अगर ओम के अंदर पता नहीं चला तो बैटरी के वोल्ट दे के फ्यूल पंप अगर फिर चेक करना पड़ेगा कि फ्यूल पंप ऑन हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर नहीं हो रहा तो फिर फ्यूल पंप जो है चेंज करना पड़ेगा। तो ये अब हम जो है ना फ्यूल पंप की इंस्पेक्शन करेंगे। सबसे पहले ये इंस्पेक्शन करके उसके बाद फ्यूल पंप को बैटरी के साथ ऑपरेट करवाएंगे, आया कि ऑपरेट हो रहा है या नहीं हो रहा। ये रिपेयर मैनुअल ये बता रहा है। ये टंकी जो है हम उतार रहे हैं गाड़ी के सामने। ये टंकी माशाल्लाह जो है ये हमने नीचे उतार ली है, इसको क्लीन कर लिया, और उसके बाद हम जो है इसका ढक्कन ओपन करेंगे। खोल ऊपर को आराम से गेज निकाल, गेज फिल्टर ओपन। फ्यूल पंप है, किट है, और इसके साथ एक रिंग आता है, छोटा गोल रिंग है, और इसके बाद ये टंकी के ऊपर जो गोल रिंग होता है ये वो वाला है।
ये 3 चीज़ें। ये फ्यूल पंप हम ओपन करेंगे। ये फ्यूल पंप हमने न्यू इंस्टॉल करना है अभी। न्यू है, न्यू और पुराना जो है अंदर। ये सबसे पहले फ्यूल पंप के ऊपर ये एक कटोरी सी होती है और जो रिंग है प्लास्टिक का, ये रिंग इंस्टॉल करेंगे। उसके बाद इसके ऊपर जो है ये ब्लैक रिंग जो है हम इंस्टॉल कर रहे हैं। ये ब्लैक रिंग और वाइट रिंग ये दोनों हो गए, और उसके बाद इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे। ये फिक्स हो गया। ये चल दबाओ। ये स्ट्रेनर भी इनका इंस्टॉल हो गया। ठीक है, चलो जी, ओके हो गया। दोनों क्लिप 1 2, ये दोनों क्लिप ओके हो गए। ये प्रॉपर अपनी फिक्स लाइन के साथ फिक्स हो गया। फ्यूल पंप कनेक्टर इंस्टॉल, प्रॉपर लॉक फिक्स 1 2 3 ओके। फ्यूल पंप कनेक्टर फिक्स, फ्यूल गेज फिक्स ओके। फ्यूल गेज कनेक्टर फिक्स ओके। इंस्टॉल के अंदर हम टैंक के अंदर जो है ना ये फ्यूल फिल्टर फिक्स कर रहे हैं, और ये लॉक जो है ना ये इस साइड पे लॉक छोटा है, इसके अंदर आना चाहिए। ये फिक्स हो गया। एक ये लॉक है, इसके अंदर बैठना चाहिए, और एक ये लॉक है, इसके अंदर बैठना चाहिए। ये 2 क्लैंप हमने फिक्स कर दिए। फिक्स हो गया। ये निशान है और इस निशान के बराबर ये होना चाहिए, ये दोनों बराबर है। ओके हो गया, फिक्स हो गया। ये पाइप दोनों फिक्स हो गए। बंद करके ना गोल स्विच ऑन ऑफ कर देना। 100 चलो मार। ये प्रेशर 100 है। नहीं मार। माशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट हो गई है आपके सामने, आरपीएम ठीक ले रही है। तो गाड़ी के अंदर सबसे पहले जो स्टार्ट ही नहीं हो रही थी, क्रैंक कर रही थी, स्टार्ट नहीं हो रही थी। कस्टमर ने कहा कि गाड़ी यार मैं चलते चलते अचानक ही बंद हो गई है, और दोबारा स्टार्ट किया तो स्टार्ट नहीं हुई। उसके बाद आपके सामने जो मैंने प्रोसीजर किया है, सबसे पहले वायरिंग चेक की है, क्योंकि फ्यूल नहीं आ रहा था गाड़ी के इंजेक्टर के ऊपर। तो सबसे पहले फ्यूल पंप की वायरिंग चेक की है। वायरिंग चेक करने के बाद फिर हमें पता चला कि इसके फ्यूल पंप का मसला है। और फ्यूल पंप का भी मसला क्या है कि जब गाड़ी आधा घंटा खड़ी हो जाएगी उसके बाद गाड़ी स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन जब सही गर्म हो जाएगी, गर्म होने के बाद बंद होगी, फिर स्टार्ट नहीं होगी जिस वक्त तक फुल ठंडी नहीं होगी। जब फुल मतलब फ्यूल पंप गर्म होके काम करना छोड़ देता था, जब ठंडा होता था दोबारा गाड़ी स्टार्ट करते तो दोबारा गाड़ी स्टार्ट हो जाती थी। अभी हमने जब फ्यूल पंप हमने निकाला है तो वो गाड़ी ठंडी हो गई थी। उसके बाद फ्यूल पंप को ऑपरेट करवाया है, डायरेक्ट बैटरी पे वो डायरेक्ट ऑपरेट हो रहा था। तो पहले फ्यूल पंप जो है डायरेक्ट भी ऑपरेट नहीं हो रहा था, मतलब उसके अंदर फ्यूल पंप के अंदर जो मैकेनिज्म पूरा लगा होता है उस मैकेनिज्म के अंदर प्रॉब्लम थी, जिसकी वजह से गाड़ी गर्म पे बंद हो जाती थी, दोबारा स्टार्ट नहीं होती थी, और ठंडे पे स्टार्ट हो जाती थी। तो जिन दोस्तों के पास कोई ऐसा मसला आया तो वो ज़रूर फ्यूल पंप को चेक किया करें कि आया कि फ्यूल पंप का ही तो नहीं मसला, क्योंकि इस मॉडल के अंदर जो है ज़्यादा फ्यूल पंप की कंप्लेन आई है। तो जो भी दोस्त मेरी वीडियो देख रहे हैं दोस्तों के साथ शेयर किया करें, लाइक्स किया करें, बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें, ताकि आने वाली वीडियो जो है अब दोस्तों तक पहुँच सके। दूसरी बात यह है कि कुछ दोस्त कहते हैं कि आपकी वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी होती है। लंबी मैं इसलिए वीडियो बनाता हूँ कि साथ साथ जो सीखने वाले बंदे हैं उनको प्रॉपर पता चले कि किधर से किधर तक वायरिंग चेक करनी है,
और किधर किधर से वायरिंग होके फ्यूल पंप के अंदर जा रही है और किधर इसका फ्यूज लगा हुआ है। तो मैं प्रॉपर 1 बाय 1 जो चीज़ें ना आप दोस्तों के साथ शेयर करता हूँ। तो वो चीज़ें क्योंकि अब मतलब पीछे फ्यूल पंप के अंदर करंट नहीं जा रहा, तो हमें किन किन पॉइंट से गुजर के आगे चेक करना पड़ेगा। तो इसलिए मैं थोड़ा सा EWD के साथ वीडियो बनाता हूँ कि ताकि वायरिंग डायग्राम आप दोस्तों को समझ आ सके और आप पढ़ सकें। तो जो भी दोस्त वीडियो देख रहे हैं दोस्तों के साथ शेयर किया करें और लाइक किया करें। तो ओके, अल्लाह हाफ़िज़। हमारी आज की वीडियो इधर मुकम्मल हुई है। गाड़ी माशाल्लाह स्टार्ट हो गई है, ये सामने आप चेक कर सकते हैं।